बहुत ज्यादा अच्छा करना भी अच्छा नहीं होता। कभी कभी लोग अक्सर अच्छाइयों का फायदा उठा ले जाते हैं। तुम सोचो कि सबका भला करने का लोग भले लोगों का ही भरोसा तोड़ जाते हैं। यह मतलबी दुनिया है मेरे दोस्त। यहाँ सुख के साथ ही अक्सर दुख में साथ छोड़ जाते हैं।